सुबह हो गया, चलो उठता हूँ। ओहो, आज तो खेत खोद के गाजर लगाना है। चलो चलता हूँ। आज गाजर रोपूंगा। ये तो अब मैं क्या करूं? आहा, चलो कॉल करता हूं। हो हो। लेके आओ, मेरे को गाजर लगाना है यार। ओके ओके। हेलो हेलो हेलो, आ जाओ आ जाओ। हाँ, पीछे पीछे। हाँ, सीधा सीधा। ओके, सही है।
वाह, हल तो कितना अच्छे से चल रहा है। बाय बाय। हेलो, मैं गाजर का बीज लेकर आया। हेलो हेलो, आ जाओ आ जाओ। अरे वाह, गाजर का बीज आ गया, बहुत बढ़िया। अरे वाह, सब काम खत्म हो गया। अब चलता हूँ, 15 दिन बाद गाजर उगेगा। अरे बारिश आने